जब इंडियन आर्मी का हेलीकॉप्टर अयोध्या राम मंदिर के ऊपर फूलों की बारिश कर रहा था तो ये बड़े बड़े बॉलीवुड फिल्मी सितारे कितने खुश हो रहे थे। आलिया भट्ट, रणबीर कपूर, विक्की कौशल, यहाँ तक कि आकाश अंबानी और इनकी वाइफ आसमान में ही देखे जा रही थी। इस नजारे को राम मंदिर में आए सभी भक्तों ने अपने मोबाइल में कैद किया है। अयोध्या राम मंदिर में बड़े से बड़े स्टार पहुँचे थे, मगर यह देखकर आपको थोड़ा दुख होगा कि बॉलीवुड फिल्म के सुपरस्टार शाहरुख खान, सलमान खान, आमिर खान अयोध्या नहीं पहुँचे। लेकिन पूरी बॉलीवुड इंडस्ट्री में भगवान राम को लेकर बहुत ज्यादा आस्था नजर आई है। कंगना रनावत तो जय श्री राम के नारे लगाकर फूली नहीं समा रही थी। दोस्तों, आप भी अपने मोबाइल में भगवान श्री राम के दर्शन कीजिए और कमेंट में जय श्री सीताराम लिख दीजिए।